Okay guys, so it's like 4:30 in the morning and I'm making a vlog because we are going to the airport and we are going to be going somewhere. I'm going to leave it a surprise. I can't vlog with a lot of people in the car and there are too many people talking, so see you at the airport. Okay guys, so I am at the airport now and I am basically sitting at the waiting area. There's so many people who are sleeping here. I can literally hear people snooze and snore. Ajeeb scene. So we are going to Istanbul. By we I mean Mirza aur main to hain hi. Saath is baar hamare aunty uncle bhi hain aur hum is baar ek different purpose se ja rahe hain. Aur wo purpose kya hai maybe throughout the trip main aapko bataungi. Tourism to hai hi, saath saath ek aur bhi purpose hai. So I just wanted to update you. It is 6 o'clock in the morning aur मैंने लिटरली जो लास्ट टाइम इस्तांबुल पे आउटफिट पहना हुआ था, आई एम वेयरिंग द सेम आउटफिट, लाइक लेदर जैकेट, ब्लैक पैंट्स, ब्लैक शर्ट, ब्लैक शूज. आई डिडंट इवन हैव एनी वाइट ट्रेनर्स या कुछ के मैं लेके जाऊँ. बहुत मेरी कोशिश थी कि आई कुड शो यू गाइज व्हाट आई वाज पैकिंग एंड एवरीथिंग, बट एवरीथिंग वाज सो मेस्ड अप एंड क्विक दैट आई कुडंट डू इट. बट मैं व्लॉग करूँगी थ्रू आउट द वे, सो आई होप यू कैन हियर मी एंड आई होप you guys watch it and enjoy it. Literally, like, check out this guy behind me. He's sleeping and snoring like crazy. और अगर आप अराउंड भी देखें ना तो बड़ी खर्राटों की आवाज़ आ रही है. सब मतलब घोड़े बेच के सो रहे हैं, मुझे समझ नहीं आ रहा कैसे. Antiseptic wipes and last thing that we have is this hand sanitizer which is pure alcohol or spirit. Next we also got a blanket and it says clean for you. I'm just vlogging this क्योंकि कोविड में थोड़ी चीज़ें अलग होती हैं और नॉर्मली फ्लाइट्स में अलग होती हैं, सो दिस इज़ द कोविड एडिशन. सो आई हैड रिमूव्ड माई ग्लासेस एंड आई मीन आई हैड रिमूव्ड माई लेंसेज एंड आई हैव माई ग्लासेस ऑन व्हिच इज आई लुक अ लिटिल फनी, बट आई वोंट बी एबल टू मेक दोज एस्थेटिक क्लाउडी शॉट्स आई वॉन्टेड टू. We've been given literally a middle aisle seat. I hate middle aisle seats. Like they're the worst. You can't do anything. Like, मुझे window seat कभी नहीं होता, but I just like being in the corner. So we can't make those aesthetic cloud-like things. वरना मुझे बनाने का शौक था वो shot. So last year की पड़ी हुई ना वही लोग. Last year मैंने नहीं बनाई थी. Very bad. I'm going to show you what we got in this baggie. I swear I thought we just boarded the flight and let's see what we have in this. There's a sandwich and some water, cleaning wipes and utensils. Chocolate vanilla cake. The cake is not bad, it's just really fragrant. Isme na
है किसी चीज की। कुछ डाला वैसे ज़्यादा, बेकिंग सोडा वगैरह नहीं, वेनिला एसेंस बहुत ज़्यादा है। Standing up before the plane even stops. Literally, I just saw a guy stand up and take his luggage. I don't know where he wants to go. The plane hasn't even stopped yet. I couldn't do the cloudy shots, but let's see what our day one is going to be like now. We have landed. Okay, so we are in front of our hotel in Istanbul and it's pretty cold here. मतलब jacket weather है, अच्छा weather है, अच्छी ठंड है, लाहौर जैसी ठंड है। अभी हम लोग कुछ खाना खाने जा रहे हैं, उसके बाद मैं तैयार होंगी। मेरी हालत अभी वही मासियों वाली है और उसके बाद मैं रूम दिखाऊंगी। हमारा रूम भी अभी तक फाइनलाइज हुआ है, मेरा और मिर्ज़ा का, तो उसके बाद रूम भी दिखाएंगे आपको। और अभी हम खाना खाने जाएंगे तकसीम पर, सो वील शो यू दैट। आर होटल इज़ ऑल्सो ऑन तकसीम। बाकी सारी डिटेल्स मैं आपको वापस आके बताऊंगी कि किस तरीके से हमने अप्लाई किया, किन के थ्रू अप्लाई किया, कितना खर्चा था, थिंग्स लाइक दैट। सो या, सी यू। ओके गाइस, सो राइट बिहाइंड अस दीस स्टैट्यूज दैट यू सी, मिर्ज़ा विल टेल यू देयर हिस्ट्री, क्योंकि मिर्ज़ा यहाँ दो बार आ चुका है। अच्छा, आई स्टिल डोंट नो द हिस्ट्री ऑफ दीस स्टैट्यूज, बट आई जस्ट नो दैट दिस इज तकसीम स्क्वायर एंड This is where the divide happened, or यहाँ पे मतलब कुछ हुआ था, यहाँ पे revolution आई थी when they wanted to get rid of क्या कहना चाहिए, dictatorship and a very orthodox Islamic Turkey and then bring a very tolerant Turkey, जितना मुझे पता है। So we are going to take some pictures here and you can see around। मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरह का सब कुछ है, just a sec। So this is how everything looks. मेरा गला खराब हो गया क्योंकि ठंड काफी है। Okay guys, so we've just come to the hotel. It's not a very big fancy hotel, but this is our room. It's literally a bed and a bathroom and a TV. This is a TV and a mirror. तो बस यही है जो है, थ्री लाइट्स चला दो। बाथरूम दूसरे कमरे से, दूसरे बाथरूम से थोड़ा बड़ा है, विच इज़ नाइस। सो आई वॉज डूइंग माई मेकअप एंड माई सिस्टर कॉल्ड। सो बेसिकली जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि मतलब लाइट भी इतनी अच्छी नहीं है, मैं बिल्कुल बेसिक AF मेकअप कर रही हूँ। हल्का सा कंसीलर, हल्का सा पाउडर, हल्का सा बेबी पाउडर लगा रही हूँ, वो भी मतलब हल्का हल्का सब कुछ, इसलिए क्योंकि मैं और मिर्ज़ा अब जाने वाले हैं सुल्तान अहमद। ये वही जगह है जहाँ पे हम अपने हनीमून पे गए थे, मतलब हनीमून पे हम वहाँ रह रहे थे और अभी हम तकसीम पे रह रहे हैं। मेरे आपसे भी बात करने का मकसद ये है कि आई डिडंट एक्चुअली गेट अ चांस टू लाइक टॉक टू यू गाइज एंड टेल यू माई प्लीज डोंट माइंड माई मेकअप वाई We are here at Turkey. Basically मेरे in-laws ये चाहते हैं कि Turkey की somehow citizenship ले लें, तो हम
उसके सिलसिले में आए हैं, और उसके सिलसिले में हम इस तरह आए हैं कि बेसिकली ये होता है कि टर्की की अगर आपको सिटीजनशिप चाहिए तो आपको यहाँ पर डिफरेंट तरीके होते हैं। हम लोग इन्वेस्टमेंट के थ्रू करना चाह रहे हैं। इन्वेस्टमेंट आपको करनी होती है अराउंड 2.5 लाख US डॉलर की पर पर्सन, आई मीन पर फैमिली। मतलब मैं और मिर्जा अलग फैमिली काउंट होंगे तो हमारा काउंट नहीं करेगा अगर अंकल इन्वेस्ट करते हैं, बट 2.5 लाख डॉलर आपने इन्वेस्ट करने होते हैं और आपको सिटीजनशिप मिल जाती है। अभी हम लेने का हमने इरादा पक्का नहीं किया, लेकिन हम बस देखने आए हैं कि क्या ऑप्शंस हमारे पास मौजूद हैं इस सिनेरियो में। तो ये हमारा इरादा है कि टर्की का पासपोर्ट अगर मिल जाए, कोई इसकी ख़ास वजह नहीं है, इट्स जस्ट अ ब्यूटिफुल प्लेस एंड अ ब्यूटिफुल वे आई वुड से कि आप अपने पैसे कहीं पे जो आपके पास हैं वो लगा दें, बट कोई कंफर्म प्लान नहीं है, सो कुछ कह नहीं सकते। अभी तो बस हम रेकी करने आए हैं कि व्हाट वर्क्स फॉर अस, व्हाट डजंट वर्क फॉर अस, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स हैं, ये सब देखने। सो दैट्स आवर प्लान फॉर टर्की। अभी हम यहाँ पर वेंसडे तक हैं, यानी कि 11th तक हैं। उसके बाद मुझे दोबारा कोविड टेस्ट करवाना पड़ेगा अपनी जॉब पे जाने से पहले, बिकॉज यू गाइज नो आई वर्क एट अ स्कूल, और स्कूल के अंदर जाहिर है बच्चों की सेफ्टी हैज़ टू बी प्रायोरिटी फॉर मी, हैज़ टू बी प्रायोरिटी फॉर द स्कूल। तो थोड़ा सा तो ये दोबारा से कोविड टेस्ट की जो है ना, वो क्या कहना चाहिए, अजियत झेलनी पड़ेगी। उसके अलावा क्या चल रहा है कि ये चल रहा है कि आपको पता है कि टर्की आजकल बहुत ज़्यादा लोग जा रहे हैं, और बहुत आसान है हमारा जो पूरा बजट, हमने सब कुछ पुलानी से करवाया था। हमारा होटल लग्जर होटल है और हमारे पूरे ट्रिप का बजट 1,06,000 है, कोविड टेस्ट एंड एवरीथिंग। इससे सस्ते भी पैकेजेस आते हैं, बट वी डिडंट वांट टू कॉम्प्रोमाइज ऑन होटल क्वालिटी एंड ऑल, तो हमने ये पैकेज लिया। और आपको चाहिए क्या क्या होता है, आपको बैंक स्टेटमेंट में पैसे चाहिए होते हैं अराउंड, डिपेंड करता है कितने लोग जा रहे हैं, अराउंड समझे 3 लाख पर पर्सन हो या 2.5 लाख पर पर्सन हो अगर आपके बैंक स्टेटमेंट में, तो इट्स इनफ। उसके अलावा आपको अपनी 4 स्क्वायर पासपोर्ट साइज पिक्चर्स चाहिए होती हैं वाइट बैकग्राउंड पे, 20,000 के करीब आपको वीज़ा और हेल्थ इंश्योरेंस के चार्जेस होते हैं। टिकट्स आजकल काफ़ी सस्ते हुए हैं, अगर आप पेगासस से जाएंगे तो और भी सस्ते हुए हैं, तो टिकट प्राइसेस आप लोग देख लीजिएगा। एंड यू कैन ऑल्सो विजिट टर्की, बहुत खूबसूरत जगह है। इट्स लाइक अ ब्लेंड, कल्चरल ब्लेंड ऑफ यू नो एवरीथिंग टुगेदर। यहाँ पे आपको यूरोपियन मतलब सारे एस्पेक्ट्स मिलेंगे जो यूरोप में आपको रहने के मिलते हैं, बट विद अ मुस्लिम टच टू इट। और ये मुझे बहुत बात पसंद है टर्की की। एनीवे आई एम गोइंग टू कम्प्लीट माई मेकअप, और मैं बिल्कुल ही एक बेसिक टी शर्ट पहनी हुई और जीन्स पहनी हुई हूँ, क्योंकि ठंड काफ़ी ज़्यादा है, मुझे लग रहा है कि रात तक और बढ़ जाएगी, और बिल्कुल बेसिक सा मेकअप कर रही हूँ। एंड द नेक्स्ट टाइम आई विल सी यू विल प्रॉबली बी एट सुल्तान अहमद, और मे बी लाइक सिम खरीदते हुए, आई एम नॉट श्योर। सी यू गाइज। सो गाइज आई वॉज लिटरली सिटिंग एंड ट्राइंग टू व्लॉग एंड टॉक टू यू गाइज एंड मिर्जा इंटरप्टेड फॉर द मेकअप। आई लिटरली डिड एवरीथिंग सिंपल, एक ग्रंजी सी बस लिपस्टिक लगा ली जस्ट टू लुक एजी, पोनी बना ली बालों की, एंड आई एम वेयरिंग माई लेदर जैकेट, एक थर्मल है अंदर और साथ पेयर ऑफ जीन्स, एंड वी आर जस्ट गोइंग टू गो आउट एंड एक्सप्लोर अ लिटिल बिट मोर। चलते चलते ज़्यादा मैं व्लॉग कर नहीं पाती हूँ, तो यू नो अगर कुछ पार्ट्स मिस हो जाएँ तो माफ़ कर दीजिएगा। एंड या वी आर गोइंग टू शो यू हम किधर जाएंगे, वी आर प्लानिंग टू सिट एट अ कैफे काइंड ऑफ अ प्लेस फॉर अ वाइल, लेट्स सी कि क्या करते हैं। But this is still day one going, and I feel like this has been the longest day ever because I'm so tired, but I still want to keep going. So I think we should not stop the party then. I just wanted to show you guys how beautiful this place looks at night. This is Istiklal Street, और अभी हम सुल्तान अहमद की तरफ जा रहे हैं. Hopefully, if we find it. Look at these lights. Mirza won't hold the camera for me, so you will have to see less and less of me and more of him.
Okay guys, so for a change I asked Mirza ke wo jo meri video banaye. Behind me you can see is Galata Towers and it actually looks so beautiful at night. मैंने पहली बार इसको रात में देखा है और कहते हैं कि इसके ऊपर से जाके पूरे इस्तांबुल का जो व्यू आता है वो बहुत अच्छा है. वी वेरी टायर्ड एंड नॉट गोइंग टू गो अप टुडे बट आई जस्ट वांटेड टू शो यू. ये तकसीम के पास ही है, काफ़ी चलना पड़ता है लेकिन करीब ही है.